मेट्रो दिल्ली की बहुत बढ़िया है, बहुत ये है। दिल्ली बड़ी है। बेंगलोर में भी है मेट्रो शायद। लेकिन इतना जाल नहीं बिछा और जितना बंद हमारे है दिल। नहीं नहीं, बेंगलोर। चल रही चल चल रही। रही है। मैं गया हूँ, लेकिन दिल्ली जैसा जाल कहीं नहीं है, दिल्ली जैसा दिल्ली बहुत जाल बड़ी है। दिल्ली पूरे काम इंडिया था। में सबसे ज़्यादा इंडिया इसका ही है।